सर्दियों में बच्चों को सर्दी, जुखाम, खांसी और पुरानी खांसी से बचाने के लिए होममेड कफ सिरप जरूर तैयार करके रखें। एक टुकड़ा अदरक का ले लेंगे। गैस के ऊपर इसे हम 5 मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। अब इसके बाद दोस्तों एक कटोरी ले लेंगे। 4 से 5 चम्मच शहद के ले लेंगे और थोड़ा सा हम पानी ऐड कर लेंगे। 3 से 4 पत्ते तुलसी के ऐड कर लेंगे और जो अदरक हमने पका के रखा था उसके छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। ऐड करते हुए गैस की फ्लेम ऑन कर लेंगे। अच्छे से 5 मिनट तक लो फ्लेम में उबाल लेंगे और ठंडा होने के बाद इसे हम छान के तैयार कर लेंगे और आप चाहे तो इसे एक शीशी में भी भरकर रख सकते हैं। याद रखें दोस्तों, कांच की भी शीशी होनी चाहिए। और जब आपको लगे कि